एक छोटी सी गलती और जिंदगी खत्म। अगर कोई इंसान बिजली के झटके से चिपका हुआ है तो आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले हीरो बनने की कोशिश ना करें, क्योंकि हजारों लोग जान बचाते बचाते अपनी जान खो देते हैं। आपको सबसे पहले बिजली का मेन स्विच तुरंत बंद करना चाहिए। अगर बिजली बंद नहीं हुआ है तो व्यक्ति को तार से छुड़ाने के लिए लकड़ी की छड़ी, प्लास्टिक या सूखे कपड़े से तार को अलग करें। कभी भी सीधे हाथों से व्यक्ति और तार को छूने की कोशिश ना करें। अगर व्यक्ति की हालत ज्यादा खराब है तो तुरंत एम्बुलेंस नंबर पर कॉल करें। और ऐसी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।